अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस यूट्यूब चैनल NG गोल्ड। मैं मेरे काफ़ी रिश्तेदार मेरे घर वाले घर की वालदा है वो आए बदिए उमरा तो जिम्मे माशाल्लाह जैसा रेलवे स्टेशन तो वेलकम कराना है जिमें गाय तो सारा माहौल देख देखो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज इंशाल्लाह हफ्ते का जाड़ा है मेरे सस बल्दी पे कहते उमरा तो उनको वेलकम नहीं मेरे सामने कराना है तो यूट्यूब चैनल NG गोल्ड कुछ करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, घंटी निशान को दबाना अभी तो कुछ शेयर करो। माशाल्लाह तो माहौल देखो बिजली है भी ठंडा माहौल है अल्हम्दुलिल्लाह, हवा है भी है भी माहौल है बड़ी चस है आवाम जितनी देती वैसे देखो काफ़ी भजन है ए भाई अपना भाई माहौल के बारे में प्यार से यार प्यार का प्यार है यार तेरे डांस का सी माहौल की है बड़ा भी है बड़ा स्टार्ट है माहौल बड़ा ठंडा है बहुत बड़ा वाकई ठंडा है बड़ा भी है जमान मेरे चैनल को सब्सक्राइब मारो जमान मेरे चैनल को सब्सक्राइब मारो हाँ तो बाकी लाइव गाइस मिलते हैं।